ये गाड़ी बोलेरो BS6। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और मैं स्कैनर लगाया हूँ, इसमें देखते हैं क्या फॉल्ट है। नो फॉल्ट, कोई भी फॉल्ट नहीं है गाड़ी में, फिर भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। तो इसको रीडाटा में जाएंगे और डीजल देखते हैं प्रेशर बन रहा है कि नहीं बन रहा है इसका, रेल प्रेशर। मैं सेल्फ मार रहा हूँ गाड़ी का। यहाँ प्रेशर नहीं बन रहा है, प्रेशर नहीं बन रहा है यहाँ पे। तो इसका प्रॉब्लम ये जो हाई प्रेशर है, हाई प्रेशर पंप है, इसको खोलना पड़ेगा, इसी का फॉल्ट है। देखते हैं इसको रिप्लेस करके। जाम हो गया कैसा? घुमाओ जाम नहीं जाम हो गया। घुमाओ जाम कैसा होएगा? लॉक हो रहा है। हाँ करो। पंप खोल दिया इसका, और इसका पंप किधर है? ये इसका पंप है, मगर इसका पंप का इशू नहीं है, क्योंकि अंदर जो मोमेंट है हो नहीं रहा है। पिस्टन दिखाओ। चाचा भी घुमाओ जरा। ये इसका पिस्टन है। थोड़ा इधर लाइट रखना, तो मोबाइल पे देख। घुमाओ। ये घूम रहे ना। ये गाड़ी के अंदर यहाँ से मूवमेंट नहीं हो रहा है, तो ये कैम टूटा रहेगा अंदर का। ये सब खोलना पड़ेगा, हेड खोलना पड़ेगा, इंजन खोल सकना